सो हे गाइस, कैसे हैं आप लोग। आप सभी का टेक टू में बहुत बहुत स्वागत है। वेलकम टू द अनदर वीडियो। और आज यार बेसिकली इस वीडियो के अंदर मैं ये भारी भरकम जो मैं अभी उठा के लाया था तो इसका मैं करने वाला हूँ अपग्रेड। तो अपग्रेड में इसको बेसिकली किससे करने वाला हूँ, एक बहुत ही धमाकेदार बम्बास्टिक प्रोसेसर से। इसका प्रोसेसर यानी कि मैं अपग्रेड करूंगा। तो ये हमारा प्रोसेसर जो है ये आपके सामने Ryzen का 7 प्रोसेसर, ये आपको दिख रहा होगा Ryzen का 7 प्रोसेसर। मेरे चेहरे को फोकस मत कर भाई। और ये जो हमारा प्रोसेसर बेसिकली Ryzen 7 2700 प्रोसेसर है। अब ये वाला प्रोसेसर मैंने क्यों लिया, क्योंकि ये मुझको बहुत ही धमाल कीमत में मिल रहा था। मतलब ये वाला प्रोसेसर जो है मुझे बहुत ही अच्छे प्राइस में मिल रहा था, इसलिए मैंने इसको लिया और अपग्रेड करने की सोचा। मेरे में जो ऑलरेडी लगा था Ryzen 2600 लगा हुआ है प्रोसेसर, जो कि ओवरक्लॉक होकर 3.9 गीगाहर्ट्ज पे चल रहा है आफ्टर मार्केट कूलर के साथ में। तो मैंने सोचा उसको अब ज़रा अपग्रेड करना चाहिए। Ryzen 2700 की मुझे एक अच्छी डील मिल रही थी जो कि आउट ऑफ इंडिया में थी, और मेरे अपने जो है ब्रदर से कजिन से मैंने इसको मंगाया बाहर, क्योंकि इंडिया में पता है आपको कस्टम और टैक्सेस मतलब भर के हैं कि बिल्कुल आपकी जेबों में छेद हो जाए और आपकी जेबों में से धुआं निकल रहा है। तो इंडिया में तो करेंटली मार्केट प्राइस जो है इसका अराउंड 17,500 तक का अवेलेबल है। ऑफलाइन मार्केट में शायद 200-300 रुपये सस्ता मिल रहा है, लेकिन ये मुझे उससे भी कहीं ज़्यादा कम कीमत में मिल गया, इसलिए मैंने इसको झट से मंगा लिया। तो Ryzen 2700X वैसे मैं सोच रहा था, लेकिन उस पर इतनी अच्छी डील नहीं थी, तो वो 2700 पे ही थी। तो मैंने कहा चलो ठीक है यार, थोड़ा बहुत ही तो फ़र्क है बस पावर का, फ्रीक्वेंसी का, लेकिन इससे भी हम मतलब तबाही अच्छी खासी मजा लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। तो इसकी मैं आपको अगर स्पेक्स बता दूँ, एग्जैक्ट स्पेक्स ये है 8 कोर 16 थ्रेड का प्रोसेसर। इसमें 4.1 गीगाहर्ट्ज की हमें मैक्सिमम बूस्ट क्लॉक मिलती है और 3.2 गीगाहर्ट्ज की हमें बेस क्लॉक मिल जाती है। और दोस्तों ये एकदम ब्रांड न्यू प्रोसेसर है। इसका जो बस आपको ये सील दिख रहा है, मैंने काट के देखा था यार, मतलब एक्साइटेड था यार, मेरा नया प्रोसेसर आया है तो काट के खोल के देख लिया था। अंदर जो कूलर वगैरह है वो ओरिजिनल मतलब सही वाला दिया है या नहीं। तो एकदम जेन्युइन प्रोडक्ट है, बिल्कुल ब्रांड न्यू प्रोडक्ट है। तो इसका अब मैं ज़रा खोल वाला कर देता हूँ, अपने डेस्कटॉप का निकाल देता हूँ 2600 और फिर इसको लगाते हैं। सो दोस्तों इस प्रोसेसर की एग्जैक्ट कीमत क्या है, एग्जैक्ट कितने का पड़ा मुझे, आप लोग ऐसा करिए मुझे बताइए। और जो उसकी नियर बाय कीमत की मुझे कितने का ये प्रोसेसर पड़ा, जो बता देगा सबसे पहले, जिसका कमेंट होगा नीचे, जो नियरेस्ट एकदम बेस्ट पॉसिबल नियरेस्ट एकदम करीब वाली कीमत बता देगा, उसको मैं अपनी नेक्स्ट वीडियो जो आएगी इस वीडियो के जस्ट बाद, उसमें मैं आपको शाउट आउट दूंगा उसका नाम लेके। जो बंदा इसकी कीमत बता देगा नियर बाय एकदम एग्जैक्ट, जिसका सबसे पहले कमेंट आ गया होगा। इस प्रोसेसर हमारा निकल के आ गया है Ryzen 2600 जो था, और ये पेस्ट वगैरह मेरी सब उंगली वगैरह पे लग गया है पूरा है। तो चलिए अब अपना नया प्रोसेसर लगाते हैं। अब ज़रा अपनी साफ़ सफाई वगैरह कर लूँ मैं। अब इस डिब्बे को जल्दी से हम खोल लेते हैं। ये है हमारा डिब्बा, सील मैंने ऑलरेडी ब्रेक कर दी थी इसकी, तो ठीक है ये हमारा आ गया। ये आपको प्रोसेसर दिख रहा है, साइड से भी ऐसे खुला हुआ है दिखता है। और हम इसे जल्दी से निकालते हैं। ये छोटा सा एक डिब्बा निकला है साइड में, इसमें प्रोसेसर रहता है, तो इसको अभी हम निकालेंगे। बाकी है इसका ये हमारे पास फ़ैन, बाकी कुछ नहीं है डिब्बे के अंदर। तो ये है हमारा इसका फ़ैन, देख लेते हैं सबसे पहले। ओके, मतलब काफ़ी बड़ा सा फ़ैन है। तो यहाँ पे इसमें जो आपको एक पतली सी दिख रही है ना धारी सी, ये यहाँ पे पूरी RGB रहती है। और फ़ैन है यार इसका, आप देख सकते हो काफ़ी मतलब मोटू सा दिया गया है। तो अच्छा खासा गोल मटोल फ़ैन है इसका। और यहाँ इंडी का लोगो है, पता नहीं है जलेगा नहीं जलेगा, मुझे लगता है वैसे ये तो पूरा इसका रिंग जलेगा। तो उसका जो मतलब हीट सिंक है वो काफ़ी अच्छा लग रहा है मुझे। इंटेल के कंपैरिजन में तो बहुत अच्छा है। इंटेल के तो खैर एकदम यूज़लेस हीट सिंक्स होते हैं उनके। तो चलो यार इसे रख देते हैं। और इसमें एक चीज़ और है, अच्छा ये एक जो इसमें तार दिया गया है, तो तार ये जो बेसिकली दिख रहा है आपको, ये मुझे लगता है हाँ ये इसकी जो RGB है उसको लाइट अप करने के लिए है। चलो यार इसे ऐसे ही डाल देते हैं, अभी तो नहीं लगा रहे। वैसे भी मेरा कस्टम CPU कूलर है, मैं उसको लगाऊंगा। ये आ गया हमारा प्रोसेसर, द तबाही प्रोसेसर। जल्दी से आ जाओ बाहर, ठीक है। ये है हमारा मैनुअल इसका कौन पड़ेगा भाई। तो ये है हमारा प्रोसेसर पैरासा, और यहाँ पे लिखा हुआ है AMD Ryzen 7, या थोड़ा सा चाइनीज़ में भी लिखा हुआ है ऊपर। तो बेसिकली चाइनीज़ क्योंकि मुझे लग रहा है इम्पोर्टेड है तो इसलिए है। तो यहाँ से इसे निकालते हैं। ओ बड़ा संभाल के भाई, ठीक है। तो ये है हमारी चिप। तो अब इसको मैं यहीं पर ही कर देता हूँ, उसका काम तमाम। पेस्ट वगैरह लगा देता हूँ उस पर, आपको यहीं पर ही लगा के दिखाता हूँ। तो ये आ गई हमारे पास ख़तरनाक डॉक्टर की सिरिंज, जो कि हम लगाएंगे इस प्रोसेसर के ऊपर। निकल जाए यार,
कितना टाइट है। तो अब कितना सारा लगाना है, बहुत सारा, इस पर सब खस से दिल चाह रहा है सब मतलब निकाल दूँ। तो थोड़ा सा मैं इस पर लगा देता हूँ। ना आप लोग यार ऐसा मत करना जैसे मैं कर रहा हूँ अभी, आप इसको लगा के ही लगाना। और ये निकल आया पॉटी जैसा पेस्ट, ये रहा। तो ये जो है बेसिकली एक मतलब चाइनीज़ थर्मल पेस्ट है यार, किसी ओरिजिनल तो नहीं लिया मैंने। तो अभी इसी से काम चलाते हैं, बाद में देखेंगे कूलर मास्टर या आर्कटिक वगैरह का लेके। ओके, सो फाइनली अब हो गया है प्रोसेसर इंस्टॉल डेस्कटॉप के अंदर। तो चलिए अब इसे चला के देखते हैं किस तरह का ये धमाल दिखाता है अपना। सो लेट्स गो। ये हमारा डेस्कटॉप, इस पर चल रहा है हमारा प्रोसेसर। चिल इट। सो गाइस, कंप्यूटर मैंने कर लिया है ऑन और अब आप देख सकते हैं ये है सामने सॉफ्टवेयर CPU Z और CPU IDHW मॉनिटर भी मैंने खोल लिया है। तो सबसे पहले मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ करीब से। ये हमारी कोर स्पीड जैसा कि दिख रहा है 4 GHz पे मैंने इसे ओवरक्लॉक कर दिया है अभी। और AMD Ryzen 7 2700 ऊपर है जो कि नाम है 65 वॉट्स मैक्सिमम TDP 12 nm 1.3 वोल्ट्स के ऊपर मैंने सेट कर दिया है इसकी बायोस से। तो हमारा प्रोसेसर ठीक ठाक काम कर रहा है। और नीचे ही देख सकते हैं लास्ट में यहाँ पे आप 8 कोर्स 16 थ्रेड्स। तो ये हमारी इसकी स्पेक्स जैसे कि आप देख सकते हैं। और यहाँ पे मैं टेम्परेचर भी दिखा दूँ आपको। ये हमारे टेम्परेचर्स 36 डिग्री मिनिमम अभी चल रहा है, मैक्सिमम 49 तक गया। तो ठीक ठाक है, सही चल रहा है। ओवरक्लॉक कर रखा है क्योंकि हमने। सो वेल गाइस, ये हो गया हमारा इंस्टॉल। और अब हमसे आगे फर्दर जो भी वीडियो एडिट वगैरह करनी है या कोई भी स्ट्रीम वगैरह सब इसी से करेंगे। सो वेल गाइस, ये वीडियो आपको कैसी लगी, धमाकेदार मसालेदार, कमेंट करके नीचे बिल्कुल बताइएगा। और आप चैनल के ऊपर फर्स्ट टाइम आए तो बिल्कुल वो लाल वाला रेक्टेंगुलर बॉक्स वाला सब्सक्राइब बटन दबा करके घंटी का आइकन दबा के और उसे टन से कर दिए, आवाज़ आएगी। और मतलब आवाज़ ऐसी कुछ नहीं आएगी, घंटे का बटन दबा दिए ताकि नोटिफिकेशन मिल जाए। सो गाइस, मिलते हैं अपनी नई वीडियो के अंदर, एक और मसालेदार वीडियो बनाएंगे फिर से। तो वेल गाइस, चलिए मिलते हैं अपनी नई वीडियो के अंदर। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर एंड कीप स्माइलिंग।